मोतियों के हृदय में भी प्रभु श्री राम है। छोटा सा ये काम कि जो केसरी के लाल, मेरा छोटा सा ये काम मेरी राम जी से कहते। इसमें तो नहीं है प्रभु श्री राम। सिया राम, प्रभु श्री राम तो किसी वस्तु में भी नहीं है। प्रिय हनुमान, हृदय में श्री राम की छवि होने का अर्थ ये नहीं है कि सत्य में उनकी छवि वहाँ दिखाई दे। ये तो बस कहने भर की बात है। नहीं नहीं लक्ष्मण भैया, भक्ति में जो कहा जाता है वो सत्य में भी होता है।